नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रवेश सैनी। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा जस्टिसिया एडाटोडा होम्योपैथिक मदर टिंचर के बारे में। जस्टिसिया एडाटोडा जो कि एक इंडियन हर्ब है, इंडियन मेडिसिन है, जो बैसाखा के नाम से फेमस है और जिसको आयुर्वेद में वैद माता भी कहा जाता है। दोस्तों, जस्टिसिया एडाटोडा खांसी की जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है उसकी एक अत्यंत लाभकारी बहुत बढ़िया दवा है और अनेकों तरह के ये जो लंग से संबंधित बीमारी होती हैं उन सभी को ये बखूबी सही करता है। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं जस्टिसिया एडाटोडा के बारे में। दोस्तों, इसको बैसाखा के नाम से भी मेडिसिन है, जिसको बैसाखा के नाम से भी जाना जाता है। और आयुर्वेदाचार्य जो आयुर्वेद के ज्ञाता होते हैं, आयुर्वेद के डॉक्टर होते हैं, वो इसको वैद माता भी कहते हैं। दोस्तों, जस्टिसिया एडाटोडा सर्दी, खांसी, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया आदि सभी में अत्यंत लाभकारी दवा है ये। अगर सीने में बलगम फंस रहा है, मरीज जोर लागे खांस रहा है और बलगम नहीं निकल रहा, तो ये उसमें ऐसी स्थिति में अत्यंत लाभकारी दवा है। मरीज का फेफड़े इतने कमज़ोर हो गए हैं कि बलगम को वो नहीं निकाल पा रहा है, तो जस्टिसिया एडाटोडा ये 3x या 6x में इस्तेमाल करने पर ये बलगम को, फंसे हुए बलगम को निकालता है और फेफड़ों को साफ करता है। दोस्तों, दूसरी कंडीशन है इसमें फ्लू जैसे सिम्टम्स हो जाना, सिर में दर्द होता है। जब फ्लू होता है तो क्या होता है, सिर में दर्द होता है, आंखों में पानी आने लगता है, नाक में पानी आने लगता है, छींक आने लगती है लगातार, और छींक के साथ साथ खांसी आती है। ये वायरल कंडीशन हो सकती है या मौसम चेंज होने पर ये कंडीशन डेवलप हो जाती है, इन्फ्लुएंजा जैसे लक्षण आ जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में भी बैसाखा जस्टिसिया एडाटोडा बहुत अच्छा काम करती है। इसकी 3x या 6x की दवा 6x 3x पोटेंसी की दवा लेने पर ये ऐसे लक्षणों को ख़त्म करती है। दोस्तों, जस्टिसिया का जो बच्चों में हुपिंग कफ हो जाता है, बच्चे खांसते हैं, जिसको कुकुर खांसी बोलते हैं, बच्चों का दम घुट जाता है, बच्चे खांसते खांसते नीले पड़ जाते हैं, एफेक्सिया की कंडीशन बन जाती है, बच्चों में ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी नहीं हो पाती, बच्चे के नाक और मुंह और होंठ नीले पड़ने लगते हैं। ऐसी कंडीशन में जस्टिसिया एडाटोडा बच्चों की कुकुर खांसी, जिसको वूपिंग कफ कहते हैं, वूपिंग कफ में भी बहुत अच्छा काम करती है और इसको सही करती है। दोस्तों, कफ अगर खांसी बार बार प्रॉक्सिमल हो, खांसी बार बार अटैक टाइप का पड़े, खांसी का छींक आ रही है बार बार, ऐसी कंडीशन में भी जस्टिसिया एडाटोडा 6x में बहुत अच्छा काम करती है। और ये जो बार बार कफ रिफ्लेक्सेस आ रहे हैं, प्रॉक्सिमल कफ को ये सही करती है और हमारे फेफड़ों को नॉर्मल करके हमारा बॉडी का जो मैकेनिज्म है सांस लेने का, उसको सही करती है। दोस्तों, जब मरीज को बार बार दमा के दौरे उठ रहे हैं, मरीज का दम घुट रहा है और मरीज अगर बंद कमरे में है, उसमें इसका दम ऐसा लग रहा है कि दम निकलता जा रहा है, ऐसी कंडीशन में भी जस्टिसिया एडाटोडा ये बहुत अच्छा काम करती है। इसकी 3x या 6x पोटेंसी लेने पर ये दमा के मरीज को अत्यंत लाभ पहुंचाती है। दमा का मरीज, उसके जो फेफड़े में जो रिफ्लेक्स, जो उसके फेफड़ों के अंदर जो सांस की नली में सूजन हो जाती है, उसको सही करती है। दोस्तों, आयुर्वेद यानी कि जो प्लांट किंगडम की मेडिसिन होती हैं, जो प्लांट्स होते हैं, सभी प्लांट्स में मेडिसिनल प्रॉपर्टी उनमें पाए जाने वाले एल्कोलॉइड के कारण ही अनेकों तरह की औषधीय प्रभाव जड़ी बूटियों में होते हैं। तो दोस्तों, इसी तरह वैसाखा में एक वेसिकोसिन नाम का एल्कोलॉइड होता है, जिसके कारण ये हमारे रोग को सही करता है। एक तरह का मेडिसिनल क्वालिटी होती है। अनेकों सभी तरह की जितना भी प्लांट किंगडम से मेडिसिन मिलती है, सभी में एल्कोलॉइड होते हैं और जिनकी वजह से वो हमारी फिजियोलॉजी को एंटर करते हैं और बीमारी को सही करते हैं। दोस्तों, अधिकतर क्या होता है, सिर दर्द हो गया, जुकाम हो गया, आँखों में
आंसू आ रहे हैं, छींक आ रही है, नाक से म्यूकस आ रहा है, सूंघने की शक्ति कम हो जाती है, खुशबू बदबू का पता नहीं चल पाता हो, तो ऐसी कंडीशन में भी जस्टिसिया एडाटोडा बहुत अच्छा काम करती है और इस फ्लू लाइक सिम्टम्स को सही करती है। दोस्तों क्या होता है कि अक्सर वायरल फीवर या बुखार, फ्लू के बाद में अक्सर खांसी हो जाती है और वो खांसी काफ़ी परेशान करती है, बलगम भी आने लगता है खांसी में। तो ऐसी खांसी में जस्टिसिया एडाटोडा मदर टिंचर फॉर्म में 6x पोटेंसी में लेने पर अत्यंत लाभकारी होता है और ये हमारी खांसी को सही करती है। दोस्तों क्या होता है कि हर साल बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको हर साल के साल उनको खांसी आती रहती है। जब भी वेदर चेंज होता है, खांसी, सर्दी की शुरुआत होता है, खांसी हो जाती है। सर्दी की शुरुआत जैसे ही होती है तो मरीज को खांसी का अटैक पड़ जाता है। ऐसी खांसी में जो सर्दी की शुरुआत में खांसी होती है, जाड़ों में होने वाली खांसी के लिए वैसा का ये जस्टिसिया एडाटोडा बहुत अत्यंत लाभकारी दवा है। तो दोस्तों मैंने जस्टिसिया एडाटोडा, जिसको वैद्य माता के नाम से जानते हैं, इसका मैंने आपको गुण बताए हैं, क्या इनके औषधीय गुण हैं और किस रोग में ये लाभकारी है। दोस्तों ये हमारी जो आयुर्वेद है, जो हमारे इंडियन मेडिसिनल सिस्टम है, उसमें अत्यंत लाभकारी दवाएं हैं जो किसी बिना साइड इफ़ेक्ट के बीमारी को ठीक करती हैं। तो ये हमारी इंडियन मेडिसिन से जो मेडिसिन हम बनाते हैं, उनको होम्योपैथिक सिस्टम में लाते हैं, उनका होम्योपैथिक दवाइयों को बनाने की टेक्निक अलग हो जाती है। आयुर्वेद में पाउडर के रूप में या आसक के रूप में, काढ़े के रूप में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन होम्योपैथी में मदर टिंचर बनाकर उसका मदर टिंचर से शुरुआत करते हैं। मदर टिंचर से फिर बाद में उसको कंसंट्रेशन कम करते हुए दवा की डाइल्यूशंस बनते हैं। डाइल्यूशन की पोटेंसी बढ़ती चली जाती है, दवाई की मात्रा घटती चली जाती है। इस कारण जो एक्स्ट्रा मेडिसिन बॉडी में नहीं जा पाती और होम्योपैथिक दवाओं का यही प्लस पॉइंट है कि इनमें कोई एग्रावेशन, बीमारी बढ़ती नहीं है, नई बीमारी को जन्म नहीं मिलता और किसी भी तरह का मेडिसिनल इंड्यूस बीमारी यानी किसी भी तरह का साइड इफेक्ट होम्योपैथिक दवाइयों से नहीं होता है। दोस्तों अगर ये वीडियो मेरा आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों आपको जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप में सभी को इस वीडियो को जरूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।